Hello students, good morning to the online classes of RC Education Hub Bansur. So let's continue class 11th biology, chapter number 4, Animal Kingdom. Before that we were also discuss about the introduction as well as about the different phylums. Okay, and before that we discuss up to the platyhelminths. Understand? So we discuss that how as we go ahead, the complexity should be increased. Okay, so let's continue the another phylum today, that is known as Aeschylemids, and the common name is the round worm. So चलिए पढ़ते हैं इसके कुछ peculiar features and कुछ common features जो बाकी phylum से भी match करते हैं. So let's continue. So सबसे पहले हम बात करेंगे habitat. Habitat it means in which type of environment, in which type of climate they can survive. So if you are talking about the habitat, then they are free living. Okay, it means they are not attached to the substratum, but they are moving freely from one point to another point. So they are free living, aquatic, as well as some of them are terrestrial also. Okay, means in Aeschylemids, some are living inside the water, but some are living on the land too, as well as some are parasitic. Okay, it means they are living on the another living organisms for completing their requirements. Another common features, if you are talking about, they are bilaterally symmetrical. So this word we were already discussed, bilaterally symmetrical. It means the body can be divided into two equal halves when through a single plane. It means the body should be divided into two equal halves through a single plane. That type of symmetry is known as bilateral symmetrical. Body is triploblastic because it having the three germ layers, okay, ectoderm, mesoderm and endoderm. Organ system, level of organization. So before that we were discussed up to the platyhelminths, the organ level of organization is there, and later on the organ system level of organization should be started. It means the complexity should be going on, okay, and increasing. Pseudocoelomate, it means they do not having a true coelom, but they having the pseudocoelomate. Okay, if you are talking about the alimentary canal, so dekhe beta, alimentary canal is specially digestive system, complete or incomplete, two types ke hote hai. So if you are talking about here, to yahan pe complete ek digestive system dekhne ko milta hai, because isme two pores hote hai, mouth and anus. Okay, and if you are talking about the incomplete digestive system, इट मीन्स जो एलिमेंट्री कैनाल है उसमें सिर्फ एक पोर होता है. तो यहाँ पे जो एलिमेंट्री कैनाल है दैट इज वेल डेवलप्ड, ओके, टू पोर्स होते हैं, एज वेल एज इट हैविंग ए मस्कुलर फेरेंक्स आल्सो. इज दैट क्लियर? तो इसमें ये एक पेक्युलर फीचर है कि यहाँ पे मस्कुलर फेरेंक्स का डेवलपमेंट हो जाता है एस्केलेमेंट्स में. आफ्टर दैट लेट डिस्कस अबाउट द नेचर. दे आर डायोसियस. ओके, डायोसियस इट मीन्स द मेल एंड फीमेल आर सेपरेटेबल. ओके, और जो मेल का साइज होता है दैट इज स्मॉलर, वेयर्स इज फीमेल आर लॉन्गर. यहाँ पे आपको डायग्राम से भी इजिली विजिबल होगा. एस्केरीज की अगर हम बात करें तो मेल जो है वो स्मॉल है साइज में, बट फीमेल है वो लॉन्गर है. ओके, तो इसमें दीज आर डायोसियस, इट मीन्स मेल और फीमेल जो सेक्स ऑर्गन्स हैं दे आर सेपरेबल. एग्जाम्पल्स हैं एस्केरीज विच आर नोन एज राउंड वॉर्म ऑल्सो, वाउचेरिया दैट इज नोन एज फिलेरियल वॉर्म. Is that clear? So these are the common features. और जो आप यहाँ पे peculiar feature की बात करेंगे उसमें main यही है कि इसमें एक muscular pharynx का development हो जाता है और diastasis है. Is that clear? Okay students, so let's continue the next phylum, okay, of chapter number 4, Animal Kingdom. And our next phylum is Annelida. So let's discuss about the Annelida. So as the name suggests, Annelida, it having the segmented portion. It means your body hai, that should be divided, it is appeared that it should be divided into the several segments. Okay, so it is the peculiar feature of the Annelida that it having the segmented body parts, okay, which are appear to be that they are consist of small rings or ring like structures. So let's discuss about the common and some peculiar feature of the Annelida. So let's start. Habitat. So these are aquatic and terrestrial in habitat. Okay, it means they are present inside the water as well as over the land also. Next, the same thing will be there. They are bilaterally symmetrical. It means body can be divided into the two equal halves through a single plane.
बॉडी विल बी सेगमेंटेड दैट वी ऑलरेडी डिस्कस्ड के एनएलईडी का पेकुलियर फीचर है कि द बॉडी शुड बी अपीयर दैट दे आर कंसिस्ट ऑफ स्मॉल रिंग लाइक स्ट्रक्चर्स. ओके, जैसा कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स को एक साथ रख के ज्वाइन कर दिया है. क्लियर है? ओके, विद ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. ऑन द ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि जैसे जैसे हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज होती जा रही है. ओके, आगे देखिए, अब जो पेकुलर फीचर है उनकी हम बात करें कि जो एक्वेटिक एनालिड्स हैं, जैसे अगर हम बात करें तो इसमें देखिए क्या होता है, एक्वेटिक जो एनालिड्स हैं उनमें क्या होता है, उनमें लेटरल अपेंडिजेस होते हैं. इट मीन्स कुछ आप कह सकते हैं कि उनको मूविंग के लिए या स्विमिंग जो में जो हेल्प करते हैं ऐसा कुछ अपेंडिजेस होते हैं. ओके, जिनको पैरापोडिया बोला जाता है. अंडरस्टैंड, जो एक्वेटिक एनालिड्स होते हैं इनमें क्या होते हैं, लेटरल अपेंडिजेस, यानी साइड में कुछ आप कह सकते हैं कि पैर जैसे कुछ स्ट्रक्चर होते हैं, फ्लैप्स कह सकते हैं आप, जो कि उनको स्विमिंग में हेल्प करते हैं. तो देखिए, आप सब पूछ भी सकते हैं कि पैरापोडिया का फंक्शन क्या है, तो दे आर हेल्पिंग इन स्विमिंग. ओके, स्विमिंग में हेल्प करते हैं. तो एक्वेटिक जो एनालिड्स हैं उनके एक स्पेशल पेकुलर फीचर यही होता है कि इनमें लेटरल अपेंडिजेस होते हैं जो उनको स्विमिंग में हेल्प करते हैं. ओके, इसके अलावा इनमें एक नेफ्रिडिया भी मिलता है जिसका मेन फंक्शन होता है ओस्मो रेगुलेशन एंड एक्सक्रिएशन. इससे पहले हमने डिस्कस किया था कि फ्लेम सेल्स होती हैं कुछ फाइलम्स में जो ओस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रिएशन में हेल्प करती हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा क्या है, डेवलपमेंट हुआ है और यहाँ पे नेफ्रिडिया ऑर्गन मिलता है जिसका मेन फंक्शन क्या होता है, ऑस्मो रेगुलेशन यानी बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करने में हेल्प करते हैं और एक्सक्रिएशन में भी हेल्प करते हैं. इज दैट क्लियर? अच्छा, एक और पेकुलियर फीचर इसमें है कि जो न्यूरल सिस्टम है उसका भी यहाँ पे कुछ डेवलपमेंट हो जाता है और इसमें ये न्यूरल सिस्टम गैंग्लिया से बने हैं जिनको आप एक तरह से नर्व्स के टाइप से ही कह सकते हैं. स्मॉल थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं ये नर्व्स के जैसे, बट ये नर्व्स नहीं है. ओके, सो यहाँ पे जो न्यूरल सिस्टम है उसमें गैंग्लिया का डेवलपमेंट हो जाता है और ये गैंग्लिया जो लेटरल नर्व्स होती है उनसे कनेक्टेड होते हैं, ठीक है, थ्रू द डबल वेंट्रल कोड. कोड क्या होता है, जैसे नोटोकोड था किसी की भी ऑर्गेनिज्म में, एक उसके हेड से लेके और उसके टेल तक एक लॉन्ग रोड लाइक स्ट्रक्चर होती थी, दैट इज नोन एज नोटोकोड, ठीक है. लेकिन यहाँ पे बात हो रही है कोड, यानी जो नर्व्स है, मेन जो नर्व होती है बॉडी में उससे गैंगलियो अटैच्ड होते हैं, ठीक है, नर्व लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, अटैच होते हैं, जो भी मैसेज को रिसीव और सेंड करने में हेल्प करते हैं. ओके, आगे बात करें, डायसियस है, नेरिस जो भी होता है वो डायसियस है. इज दैट क्लियर? इसके अलावा मोनोसियस भी है, यानी टू सेक्स टुगेदर भी हो सकते हैं और अलग अलग भी, सेपरेबली हो सकते हैं. सेपरेबल है कि भाई मेल और फीमेल अलग अलग है, और यहाँ पे मोनोसियस यानी एक में ही दोनों सेक्स प्रेजेंट होते हैं. ओके, जैसे अर्थवॉर्म और लीच में होते हैं. एग्जाम्पल में है फेरेटिमा यानी अर्थवॉर्म, और इसके अलावा हिरुनेलिया यानी ब्लड सकिंग लीच. तो देखिए, इसमें हम वापस एक बार रिव्यू देखते हैं कि जो स्पेशल फीचर है, एक तो बॉडी सेगमेंटेड होती है यानी ऐसा लगता है छोटे छोटे रिंग लाइक स्ट्रक्चर मिलके और पूरी बॉडी को फॉर्म कर रहे हैं. दूसरा इसमें क्या है, देखिए, लेटरल अपेंडिजेस जो भी एक्वेटिक एनालिट्स होते हैं, ठीक है, उनमें लेटरल अपेंडिजेस यानी पैरापोडिया प्रेजेंट होते हैं. ओके, पैरापोडिया का मेन फंक्शन क्या है, स्विमिंग. ओके, और इम्पोर्टेंट थिंग क्या है कि यहाँ पे जो ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रिएशन का काम है वो नेफ्रिडिया करते हैं. ओके, न्यूरल जो सिस्टम है वो भी कुछ हद तक डेवलप हो जाता है और यहाँ पे गैंग्लिया होते हैं जो मेन लेटरल नर्व और नर्व कोड से अटैच होते हैं. डायसियस है, इट मीन्स मेल और फीमेल सेपरेबल है और मे बी एक भी हो सकता है, ठीक है. एग्जाम्पल इसमें आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे डायग्राम से आपको दिखाया गया है, जैसे नेरिस है ये लेटरल अपेंडिजेस होते हैं इसमें. ओके, इसके अलावा दिस इज हिरुडेनिया और ब्लड स्किन लीच. तो देखिए, दिस इज ऑल ओवर अबाउट द एनालिडा. नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट फाइलम के बारे में. ओके बेटा, लाइक कमेंट एंड शेयर द वीडियो, सब्सक्राइब ऑल्सो.